फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। हमें उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे बढ़िया होंगे, खुशहाल होंगे। नज़ला, नाक की एलर्जी ने आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया है, तो इस वीडियो को स्किप नहीं करना होगा। वैसे भी इस समय सुबह शाम ठंडा गर्म मौसम का माहौल चल रहा है, तो इस कंडीशन में सिचुएशन में बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम हो जाता है। यहाँ तक कि लोगों की ज़ुकाम बिल्कुल ठस हो जाया करती है, खुलने का नाम नहीं लेती है। और जिनकी खुल जाए तो वो बहती बहुत है। बहना एक तरह से सही है, जो शरीर का गंदा होता है वो पानी निकल जाता है और आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। वीडियो को स्किप नहीं करना होगा, क्योंकि घरेलू इलाज आप जानेंगे कैसे करना है और इसका फ़ायदा रिजल्ट कैसे मिलेगा। तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। आपको कुछ नहीं करना होगा। आपको जो नीम के पत्ते होते हैं, नीम के पत्ते लेना होगा, फिर आपको शहद लेना है। इन दो चीज़ों को लेना होगा। इन दो चीज़ों के इस्तेमाल से आप अपने नज़ले से छुटकारा पा सकते हैं, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है, अगर आपकी नाक जम चुकी है तो आपको बहुत अच्छी तरह से क्या करना होगा, इन नीम के पत्तों को थोड़ा सा क्या करना होगा, मरोड़ लेना होगा। यानी कि अच्छी तरह से इनको एक जगह इकट्ठा कर लेना होगा और खूब अच्छी तरह से अपने हाथ से पीसना होगा। फिर इसको आप सूंघिएगा। इसके सूंघने से क्या होगा कि आपकी जुकाम खुल जाएगी और आप इसको पीस करके आप अपनी नाक में भी लगा सकते हैं, नाक के ऊपर ऐसा भी कर सकते हैं। और जो सबसे बड़ा बड़ा शानदार बोलेंगे जो इलाज आप आसानी से घर पर कर सकते हैं, आपको 1 चम्मच शहद की ज़रूरत है और आपको 1 चम्मच नीम का क्या चाहिए, रस चाहिए, ठीक है। अगर रस भी नहीं है तो आप पीस लीजिए, और जो इसका पेस्ट है 1 चम्मच पेस्ट भी आप डाल सकते हैं। 1 चम्मच शहद डाल दीजिए 1 गिलास पानी में। शर्त यह है कि पानी थोड़ा सा गुनगुना हो जाना चाहिए। गुनगुना होने के बाद फिर आपको उसमें 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच नीम के पत्तों का रस डाल देना होगा। जब आप ऐसा करते हैं तो इसको पी लीजिए। सुबह शाम आप करेंगे तो इससे क्या होगा, इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं। आपकी जो जुकाम की एलर्जी है ये भी ख़त्म हो जाएगी, और जो शरीर की एक्स्ट्रा जो खुजली खजाड़ बिजाड़ होते हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगे। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करिएगा।